दोस्तों स्वागत है महेशपुर म्यूज़िक में। अगर आप भी टिकटॉक वीडियो बनाते हो तो इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है। इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे कि टिकटॉक के लिए फनी साउंड, अपना वॉइस देकर फनी साउंड कैसे क्रिएट करें। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोगों को हम अपने मोबाइल स्क्रीन पर ले चलते हैं। तो आइए दोस्तों, हम अपना मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं। फनी साउंड रिकॉर्ड करने के लिए, बनाने के लिए आपके मोबाइल में कोई भी मल्टी ट्रैक रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर होना ज़रूरी है। एन ट्रैक हो सकता है, बैंड लैब हो सकता है, लेकिन मैं सबसे ज़्यादा पसंद करता हूँ FL स्टूडियो मोबाइल को। मैं इसको खोलता हूँ, FL स्टूडियो मोबाइल। ये खुल गया। खुलने के बाद ऐसा इंटरफेस आ रहा है। मैं न्यू पर क्लिक करूँगा। एम्प्टी ही ले लेता हूँ, खाली। कंटिन्यू, ओके। सॉफ्टवेयर खुल गया। अब प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से ऑडियो रिकॉर्ड पर जाएंगे। जैसे ही क्लिक किए तो यहाँ बोल रहा है कि वॉल्यूम को मैक्सिमम कीजिए और अगर ईयरफोन लगा हो तो उसको निकाल दीजिए। डिस्कनेक्ट एनी हेडफोन्स। तो मैं अपना ईयरफोन निकालता हूँ और वॉल्यूम को बढ़ाता हूँ। कैलिब्रेट में टच करूँगा। हो गया, ओके। और फिर से मैं ईयरफोन लगा देता हूँ। अब यहाँ ये डॉट जो है ना, गोला वाला REC रिकॉर्डिंग लिखा हुआ, उसको टच करेंगे। रेड हो गया। अब सिंपली सी ये रिव्यू के राइट साइड में प्ले बटन जो है उसको क्लिक करके और रिकॉर्ड करूँगा। दिलों से खेलना मुझे भी आता है, लेकिन जिस खेल में खिलौना टूट जाए वह खेल मुझे पसंद नहीं। मैंने इतना बोलकर रिकॉर्ड कर दिया और आइए इसको सुनते हैं। दिलों से खेलना मुझे भी आता है, लेकिन जिस खेल में खिलौना टूट जाए वह खेल मुझे पसंद नहीं। जी दोस्तों, ये हो गया है। इसमें शुरू में जब ज़्यादा ही पार्ट है दिख रहा, सिंपली से इसमें टच करेंगे और ये इसको घिसारते घिसारते यहाँ तक ले जाएंगे। इतना ही चाहिए मुझे। और इसको इधर ले आएंगे। इतना सा पार्ट चाहिए। इसको ले चलते हैं शुरू में। और अब बीच में म्यूजिक का साउंड चाहिए। तो आइए प्लस पे क्लिक करके ऑडियो क्लिप पर क्लिक करेंगे और माई फाइल में जाएंगे। उसके बाद माई सैंपल में, और यहाँ मैंने रखा हूँ लाफ, जैसे आप सुन सकते हैं। ये है, ये सब है। तो इसमें तो ताली चाहिए, तो ताली वाला मैं लगाऊंगा। ये हो गया। यहाँ आ गया। ताली लास्ट में चाहिए, इसको घिसार के लास्ट में ले जाता हूँ। अब सुनते हैं। दिलों से खेलना मुझे भी आता है, लेकिन जिस खेल में खिलौना टूट जाए वह खेल मुझे पसंद नहीं। दिलों से खेलना। जी दोस्तों, अगर बीच बीच में म्यूज़िक चाहिए तो आप फिर से प्लस में जाइए और ऑडियो क्लिप पे जाइए
माई फाइल में जाइए, ताली बीच में रख दिया। जहाँ पे आपको शूट करेगा वहाँ पे रख सकते हैं। देखिए, दिलों से खेलना मुझे भी आता है, लेकिन जिस खेल में खिलौना टूट जाए वह खेल मुझे पसंद नहीं। जी दोस्तों, अब इसको आप, ये छाता जैसा दिख रहा है ना, ये FL स्टूडियो का साइन है, उस पर क्लिक कीजिए और सेव कर दीजिए। सेव, यहाँ पे नाम लिख सकते हैं, न्यू जहाँ पे लिखा है वहाँ पे टच करके, जैसे आप लिख सकते हैं दिलों से खेलना। दिलों से, डन। और इसको आप वेब में सेव कीजिएगा। सेव, गो, ये सेव होकर तैयार हो गया। अब अगला वाला पार्ट, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो अगला वाला पार्ट, आप वीडियो एडिटिंग कैसे कर सकते हैं वो भी मैं जल्द ही अपलोड कर दूंगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ऑल पे टच कर दीजिएगा, ताकि मैं जब दूसरा वीडियो अपलोड करूं वह आपको सीधे नोटिफिकेशन के मार्फत जानकारी दे दे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस टाइम। Please subscribe Maheshpur Music and press the bell icon.